આજના આધુનિક યુગમાં ટેકનોલોજી દિન પ્રતિદિન આગળ વધી રહી છે ત્યારે બાળકોના સર્વાંગી વિકાસ માટે સરકારી શાળાઓ હોય કે પછી ખાનગી શાળા હોય પોતાની શાળાની પ્રગતિ તેમજ સારા પરિણામ માટે હર હંમેશ ટેકનોલોજી યુગની સાથે કદમથી કદમ મેળવી કાર્ય કરતી હોય છે ત્યારે સુરેન્દ્રનગર જિલ્લાના ધ્રાંગધ્રા શહેર ખાતે આવેલ ઉપન્યાસ પબ્લિક સ્કૂલ ખાતે એક્ટિવિટી ક્લાસનું ઉદઘાટન સમારોહ યોજાયો હતો જેમાં શિલ્પા બેન પટેલ તથા જગદીશભાઈ ભલ ગામડા દ્વારા આ ક્લાસનું ઉદઘાટન કરવામાં આવ્યું હતું આ પ્રસંગે બોડી સંખ્યામાં વિદ્યાર્થીઓ તથા શિક્ષકો અને વાલીઓ ઉપસ્થિત રહ્યા હતા એક્ટિવિટી ક્લાસ દ્વારા વિદ્યાર્થીઓને શું ફાયદો થશે અને વિદ્યાર્થીઓમાં કેવો પ્રતિસાદ રહેશે તેના વિશે માહિતગાર કરવામાં આવ્યા હતા આ સાથે વાલીઓ દ્વારા પણ એક્ટિવિટી ક્લાસની ખાસિયત અને વિદ્યાર્થીઓની એક્ટિવિટી પ્રતિભાઓને મીડિયા સમક્ષ જણાવ્યું હતું ઉપન્યાસ પબ્લિક સ્કૂલમાં મારો સન જલ નર્સરી ક્લાસમાં અભ્યાસ કરે છે ઉપન્યાસ પબ્લિક સ્કૂલમાં ધાંગધ્રામાં સારામાં સારું શિક્ષણ છે પ્લસ ટીચરનો પણ સારો એવો સપોર્ટ છે અહીંયા અત્યારે આ વર્ષથી એક નવો એક્ટિવિટી રૂમ પણ અહીંયા બનાવેલ છે ક્લાસ બી સારા છે અને એક્ટિવિટી રૂમ અત્યારે બહુ એક સારી ફેસિલિટી ધાંગધ્રામાં કોઈ જગ્યાએ આપી નથી તે અહીંયા પબ્લિક સ્કૂલમાં આપેલી છે उपन्यास पब्लिक स्कूल टीचर्स संचालक बने का नमस्कार मैं नीरज चोरेरा मेरा बच्चा या मेरी बेटी यहाँ नर्सरी क्लास में पढ़ती है और मैं खरे खर बहुत ही धन्यवाद देती हूँ यहाँ उपन्यास स्कूल का जिन्होंने बहुत ही अच्छा एक्टिविटी रूम बनाया है और जैसे कि बच्चों को क्लास में तो सभी शिक्षा मिलती है सारे ही कौशल्य उनके डेवलप होते हैं सारी स्किल एल एस आर डब्ल्यू जैसे लिसनिंग स्पीकिंग राइटिंग रीडिंग लेकिन एक्टिविटी रूम स्पेशल क्यों होता है तो जैसे हम घर में रह के हर एक्टिविटी करते हैं रहते हैं सब कुछ लेकिन कुछ कुछ दिन में हमें ऐसा फील होता है कि नहीं एक बाहर का टूर होना चाहिए दो दिन के लिए भी घर के एटमोसफेयर से हमें बाहर जाना चाहिए सेम चीज़ बच्चों के साथ भी होती है क्लास रूम में हर एक्टिविटी टीचर्स के साथ करते हैं वो लेकिन एक्टिविटी रूम में जाने के बाद उन्हें अपनी उंगलियों के माध्यम से जो उनकी ये फाइन मोटर स्किल्स है उसके हेल्प से वो वहाँ पे चीज़ों को यूज़ करते हैं और उससे नई नई चीज़ें बनाते हैं उससे उनका क्रिएटिव डेवलपमेंट भी होता है थिंकिंग डेवलपमेंट होती है और तरह तरह के बॉडीली डेवलपमेंट भी होते हैं ग्रॉस मोटर स्किल्स तो डेवलप होती है और छोटे बच्चों में ये जो नर्व्स होती है वो भी जब चीज़ों को उठाते हैं तो उससे क्या उनका डेवलपमेंट होता है और साथ में हमारी ये नर्व्स ब्रेन को एक मैसेज भी देती है कि यस अब इसके बाद ये स्टेप करना है तो ये सारी एक्टिविटी आपको वहाँ पे जो एक्टिविटी रूम में चीज़ें रखी गई हैं वो सब जब आप खुद से करेंगे या बच्चे खुद से करेंगे तो वो सब सीखेंगे तो इसलिए उपन्यास स्कूल को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देती हूँ और पेरेंट्स की तरफ से कि आज हम लोगों को खुद को इतनी शांति फील हो रही है कि बच्चे यहाँ आके कुछ सीख रहे हैं और जब घर आते हैं और वो बताते हैं तो खरेखर ये बहुत ही अच्छी बात है कि हम खुश होते हैं कि बच्चा दुखी होकर स्कूल से नहीं आया है वो कुछ सीख कर आया है और दूसरे दिन स्कूल जाने के लिए उसको वो क्रेज़ रहता है और उसके लिए जो भी यहाँ पे बन रहा है और आगे भी जो स्पोर्ट्स से रिलेटेड चीज़ें बनाई जा रही हैं वो धांगध्रा में मेरे मेरे हिसाब से ऐसा पहला स्कूल है जो इफेक्ट दे रहा है बच्चों के डेवलपमेंट के लिए तो धन्यवाद उपन्यास पब्लिक स्कूल और आप ऐसे ही आगे बढ़ते रहिए हमारी शुभकामनाएं हैं धन्यवाद नमस्कार सभी को मेरा नाम शाली पांडे है मैं यहाँ पर इंग्लिश टीचर के उहदे पर हूँ आज जैसा कि यह बहुत खुशनुमा माहौल है हमारे स्कूल में एक्टिविटी रूम का उद्घाटन हुआ है जिसका मेन मकसद है किताबी ज्ञान के साथ साथ जीवन की शिक्षा भी देना ऑल अबाउट डेवलपमेंट हमारा मेन मोटिव है बच्चे एक्टिविटीज़ के साथ बहुत नई नई चीज़ें सीखेंगे किताबी ज्ञान जैसा कि हमको पता है ज़रूरी है लेकिन एक्टिविटीज़ के साथ वो जितनी अच्छी लर्निंग कर सकेंगे वो उनके लिए और भी अच्छा रहेगा जैसा कि मेरा एक्सपीरियंस है बच्चों के साथ बच्चे एक्टिविटीज़ के माध्यम से और ज़्यादा ज्ञान प्राप्त करेंगे और हमारा मेन मकसद यह है कि वह जीवन की शैली में और अच्छा किस तरीके से काम कर सके अपने जीवन में कैसे लाइफ में आगे बढ़े वही हमारा मेन मकसद रहेगा और हम बहुत कोशिश करेंगे कि वो जीवन में कुछ अच्छा सफलता प्राप्त करें उस पर हमारा एक अच्छा योगदान रहेगा धन्यवाद